تو व्यूअर आज जो हम बताएंगे कि हम तोते को कैसे सिखा पाते हैं और तोते के साथ हम कैसे बातें करें, सही सिखाने का तरीक़ेकार क्या होता है। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह पहुँचती रहे। तो देख लें, मेरे पास 4 पट्ठे खड़े हुए हैं पहाड़ी के, तो बिल्कुल इस टाइम मस्ती में हैं, तो कुछ ये साउंड भी निकाल रहे हैं, आप सुन सकते हैं। तो अच्छा, इसका जो सही सिखाने का तरीक़ेकार होता है, काफ़ी हमारे भाई ऐसे होते हैं जिनको बिल्कुल पता नहीं होता है, वो पूछते रहते हैं कि तोते को सही सिखाने का कौन सा तरीक़ेकार होता है। तो सबसे पहला जो इसका तरीक़ेकार होता है, भले आपने छोटा बच्चा रखा हुआ है, बिल्कुल आप उसको सिखा रहे हैं, आप उससे परेशान हैं, आप सोचते हैं कि हम इसको कैसे सिखाएं, तो आज मुकम्मल तरीक़ेकार ये मैं बताऊंगा कि अपने तोते को बआसानी आप कैसे सिखा सकते हैं। तो वीडियो एंड तक देखनी है, वीडियो को आपने मिस बिल्कुल भी नहीं करना है। तो व्यूअर, बिल्कुल आप छोटा बच्चा रखा हुआ है आपने, आप उसको फीड करा रहे हैं, तो आप जब भी उसको फीड करा रहे हैं, हाथ पे उठा रहे हैं या जो कुछ भी उनके साथ आप कर रहे हैं, तो ऐसा करें उसके साथ आप बातें करें। जो जितना भी आप बातें कर सकते हैं उनके साथ बातें क्या करो, तो वो बहुत ही जल्द सीख जाता है। तो आपने बड़ी एज का ले लिया है, तो आप सोच रहे हैं कि हम इसको कैसे सिखाएंगे। तकरीबन इनकी एज 8 महीने, 6 महीने या 10 महीने का भी भले आपने ले लिया है, तो ये सीख सकता है। 12 महीने का भी सीख सकता है, 15 महीने का भी सीख सकता है, लेकिन थोड़ा सा उस पर टाइम ज़्यादा लगता है। तो ऐसा करें, आप सुबह सुबह के टाइम पर ना अपने तोते को निकालें, उसको हाथ पर बिठाएं। तो उसको आप जैसे, जरा मिठू इधर आओ। अच्छा, उसको आप हाथ पर बिठाएं, जैसे आपके हाथ पे, जैसे ये मेरे हाथ पे बैठा हुआ है, तो ऐसे आप उसको हाथ पर बिठाएं। तो जैसे हमारा तोता हमारे हाथ पर बैठेगा, तो हम इसके साथ बातें करेंगे। तो जो लफ्ज़ हम इसको सिखा रहे हैं ना, तो बार बार वही रिपीट हमने करने हैं। ऐसा नहीं करना है कि कभी हम इसको कुछ सिखा रहे हैं, कभी कुछ सिखा रहे हैं, नहीं। जो लफ्ज़ हम इसको सिखाना चाहते हैं या सिखा रहे हैं, तो बार बार हम इसको वो लफ्ज़ रिपीट करते रहेंगे, तो हमारा तोता बहुत ही जल्द जो है ये बातें करने लग जाएगा। तो आपने सिखाना ऐसे है, मिट्टू मिट्टू, तो ऐसे किस्म का हमने सीखना है। तो बकाया जो है ये कम से कम 50-60 वर्ड जो है ये बोलता भी है, रिपीट भी करता है। ये जो पहाड़ी के पट्टे हैं ना, ये बहुत ही ज्यादा बोलने वाला तोता है, ये बहुत ही जल्द सीखने वाला तोता है। क्योंकि अक्सर दोस्त हमारे यही पूछते रहते हैं कि इनका सिखाने का तरीक़ेकार कौन सा होता है, ये किस टाइम सिखाना पड़ता है। तो इसका कोई टाइम टेबल नहीं है, आपका जिस टाइम दिल चाहता है आप इनको सिखा सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि आप इनको जो भी सिखा रहे हैं, जो भी आप इनको सिखा रहे हैं, तो आप बार बार वही लफ्ज रिपीट करें। बस इसको मिट्टू बोल रहे हैं तो बोले, मिट्टू मिट्टू बेटे अस्सलाम वालेकुम, मिट्टू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिट्टू कलमा पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कुछ इस तरीके से हम इसको सिखाएंगे तो हमारा तोता बहुत ही जल्द जो है ये सीख जाएगा। तो हमारे तोते जो अक्सर नहीं सीखते हैं, जो हमारे दोस्त परेशान होते हैं, उनके तोते नहीं सीखते हैं, तो वो क्या करते हैं, कभी किस नाम से इसको बुला रहे होते हैं, कभी किस नाम से बुला रहे होते हैं। ये इंसान नहीं है, ये एक परिंदा है। तो परिंदे की मिसाल ऐसी है कि इसको आप बार बार 1 महीने तक आप लफ्ज रिपीट करते रहेंगे, तो तक आप इसके आगे जो लफ्ज बोलते रहेंगे, तब जाके ये आपको वो आवाज़ सुनाएगा। ऐसा नहीं है कि जैसे हम इंसान समझते हैं, कभी कुछ बोल रहे हैं, कभी कुछ बोल रहे हैं, तो ऐसा हरगिज़ भी हमारा तोता नहीं सीखता है, इससे हमारा तोता ख़राब हो जाता है। तो इसकी सीखने की एज 3 महीने से लेके 24 महीने तक होती है। जब तक ये 24 महीने तक ये सीखते रहते हैं, जब 24 महीने गुजर जाते हैं, उसके बाद हमारा तोता हमसे नहीं सीखता है। कभी भी आपने तोता रखा हुआ है जो आपका बड़ी एज का है, बिल्कुल उसकी गानी आ चुका है, तो आप उसको मत सिखाएं, वो नहीं सीखने वाला है। जिसकी गानी नहीं आया है, तो बिल्कुल आप उसको सिखा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये बातें करेंगे। ऐसे लेके तो 24 महीने इनके लिए सीखने के होते हैं ना। तो आपने 10 महीने का ले लिया है, 12 महीने का ले लिया है, आपने 15 महीने का ले लिया है, तो आप इनको सिखा सकते हैं। थोड़ा सा उसको टाइम ज्यादा देना होगा, बस यही मसला होता है। जैसे आप इसको टाइम देते जाएंगे, ये हमारे साथ बातें करता रहेगा। तो भाई, आपने खरीदना है या आपने खरीदा हुआ है, तो उसको हैंड टाइम भी करें, उसके साथ आप बातें भी करें, क्योंकि ये जो पहाड़ी तोता है ये बहुत ही प्यारा है।
क्योंकि इसका जो है ना एक तो बोलने का अंदाज ऐसा होता है कि जैसे हम इंसान बात कर रहे होते हैं। तो दूसरा ये होता है कि 50-60 लफ्ज जो हैं ये बोलता भी है, रिपीट भी करता है। इसी तोते होते हैं वो थोड़े से यानी कि 4 से 5 लफ्ज बोलते हैं या उनको रिपीट करते हैं, इससे ज़्यादा जो हैं ये नहीं बोलते हैं। ये जो पहाड़ी है ये 60-70 जो है ये बोलता भी है, इसको रिपीट भी करता है। बस इसका यही तरीका है सिखाने का, जो लफ्ज सिखा रहे हैं वो आप लिख लें। जो आप लिखेंगे तो आपको भूलेंगे नहीं, आपको बार बार वही लफ्ज रिपीट करने होंगे। बकाया इसको जिस टाइम आपका दिल चाहता है, जिस टाइम भी आप इसको सिखा सकते हैं, इसको हाथ पर बिठाएं, इसके ऊपर हाथ घुमाएं, तो इससे बातें करने की कोशिश करें। भले इसको ऐसी जगह पे रखें जहां घर वालों का आना जाना हो, बच्चों का हो, जहां पे शोर हो, तो इसको रखें तो ये बहुत ही जल्द सीख जाते हैं। तो बकाया जो है हमारे तोते नहीं सीखते हैं, जैसे मैंने आपको बताया है कि हम इसको कभी कुछ बोल रहे होते हैं, कभी कुछ बोल रहे होते हैं, इस वजह से हमारा तोता हमसे नहीं सीख पाता है। तो कभी भी आप इनको सिखाएं तो अकेली जगह पर आप सिखाएं इनको, क्योंकि अकेली जगह पे ऐसे होगा कि इसका ध्यान आपकी तरफ होगा ना। जो भी आप इसको सिखाना चाहेंगे, जैसे भी आप इनके साथ बातें करेंगे, शोर शराबा नहीं होगा और ये आपसे बातें करता रहेगा। शोर वाली जगह पे रखेंगे तो इसका ध्यान कहीं और होगा। जब भी आप इनको सिखाएं इसका ध्यान आपकी तरफ होना चाहिए, इसका ध्यान आपकी तरफ होना चाहिए, क्योंकि आप जो लफ्ज इसको कह रहे हैं इसको समझ आनी चाहिए कि ये मेरे साथ जो है बातें कर रहे हैं। तो बिल्कुल आप खरीदना चाहते हैं या आपने खरीदे हुए हैं तो बिल्कुल आप इनको सिखा सकते हैं, ये बिल्कुल बोलते हैं। कोई भी पहाड़ी का पट्टा है बिल्कुल, भले मेल है या फीमेल है, बिल्कुल ये टॉकिंग करते हैं, बहुत ही अच्छी टॉकिंग करते हैं, बहुत ही बेस्ट टॉकिंग पैरेट होते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे अच्छे वर्ड जो हैं ये बोलते रहते हैं। तो तोते के बारे में कोई भी पूछना हो मेरे से पूछ भी सकते हैं, मेरे से राब्ता भी आप कर सकते हैं। तो व्यूअर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम।